तो भैया आज क्या स्पेशल लेकर आ रहे हो? भैया 15 अगस्त आ रहा है। 15 अगस्त के लिए आपके लिए 15 फोन लाऊंगा स्पेशल गिव अवे वाले। क्या बात है। उसके अलावा 15 अगस्त से पहले 3 फोन गिव अवे करने वाला हूँ। 5S सिर्फ 300 रुपये में, iPhone 6 16GB सिर्फ 600 रुपये में, 6S 64GB सिर्फ 1000। क्या बात है। और बताओ इस दस्ता कहाँ के दो मीडियम में जावन ओनली 30,000 रुपये। एक्स मिलने वाला ऑल ओके 20,000। नॉट मिलने वाला है 12GB 256GB 15,000। ये सारी 15 अगस्त से पहले दूंगा 15 फोन फ्री, बिल्कुल फ्री गिव अवे। डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया फ्री रहने वाली। तो हमारे यहाँ से बोल देगा उसके लिए उसकी बाइक की सर्विस फ्री। उनको एक्सेसरीज का डेमो दिखाऊंगा आपको, जैसे OnePlus बड्स। वॉच मिलने वाली है अंडर वारंटी सिर्फ आधे रेटों में, नए से आधे रेटों में अंडर वारंटी। 10 दिन पुराने फोन भी आ जाते हैं। तो हेलो गाइस, कैसे आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। आज मैं फिर दोबारा आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेकर आ चुका। कहाँ पर? मोगा कम्युनिकेशन। क्या बात है, क्या धमाका करने वाले हो। पहली बार वीडियो बन रही है, पहले तो वेलकम है आपका भैया। भैया मैं आपको बहुत अच्छी डील देने वाला हूँ इस बार। 15 अगस्त की डील मैं ही दूंगा। क्या बात है, 15 अगस्त स्पेशल करने वाले गाइस। आज की वीडियो के अंदर बहुत सारे गिव अवे मिलने वाले हैं। क्या क्या मिलने वाला है? जैसे 5S है क्या 300 बात रुपये में, ओह भाई साहब 300 रुपये में बिल्कुल ओ लोग के फिंगर। क्या बात है गाइस, देख लो 300 रुपये का मिलने वाला है। और करना क्या है, कुछ नहीं है, वीडियो पूरी देखनी है बस, और कुछ नहीं आगे करना। देखो, आगे ये देखो iPhone 6 16GB ओ भाई 600 रुपये में। भैया सारे पकड़ के बैठे हैं। उसके बाद iPhone 6s 64GB 1000 रुपये में। 1000 रुपये का? हाँ जी बिल्कुल। क्या बात है गाइस, देख लो ये यार। सब ऑल ओके है, कंडीशन देखो। क्या बात है, बिल्कुल मक्खन कंचा पीस है। मैं नहीं दूंगा कुछ खराब की, फिंगरप्रिंट खराब है, कुछ खराब है, सब कुछ ऑल ओके दूंगा। ठीक है। 100% कंडीशन। ठीक है। उसके बाद iPhone XR। ओ भाई साहब XR भी लेकर आ रहे हो? XR ओ भाई देख लो, वो भी रेड कलर, प्रोडक्ट रेड जो एप्पल का स्पेशल होता है। ये दे दूंगा XR में आपको सिर्फ 10,000 रुपये। ओ भाई साहब 10,000 रुपये का? हाँ जी। क्या बात कर रहे हो। तो करते भी आज की वीडियो स्टार्ट। हाँ भैया करो। तो चलिए गाइस फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो वापस से आ गए भैया के पास। तो क्या हाल है भैया? बढ़िया भैया, आप सुनाओ। बहुत बढ़िया। क्या धमाका लेकर आ रहे हो मेरे व्यूअर्स के लिए। देखो 15 अगस्त पे गाइस, देखो मार्केट में स्टॉक नहीं है, और यहाँ देखो स्टॉक की भरमार। इधर देखो एक बार, कहाँ से ले आए अफीम अफीम इतनी सारी चीजें। क्या करें भैया, आपकी वीडियो के लिए रख रखी है अपने कि भैया आएंगे वीडियो। अच्छा ये बताओ प्राइजेस कैसे रहने वाले हैं आज की वीडियो? प्राइस बहुत बढ़िया रहने वाले हैं। जो प्रेक्सो है मतलब विदाउट बॉक्स के साथ फोन, जैसे ये फोन 11 डिमांडिंग फोन जो मार्केट में है ही नहीं, बिल्कुल भी स्टॉक ही है। ये देख लो, और वो भी येलो कलर। ब्लैक कलर व्हाइट कलर तो मिल जाता है, येलो नहीं मिलता। देख लो येलो कलर भी यहाँ मिलने वाला। और प्राइसेस आज की वीडियो में कैसे हैं? बहुत अच्छे रहने वाले हैं, देखो पूरी वीडियो। ठीक है। आपको लगेंगे। और स्टार्टिंग में आपने जैसे बताया है कि आज 15 अगस्त की सेल लगाने वाले हो। हाँ, वो जो मैंने आपको 4 फोन बताया है वो जरूर हम गिव अवे करेंगे। यार 4 से कुछ नहीं होता, 15 अगस्त है, 15 फोन चाहिए मेरे को। 15 अगस्त बोल दिया, 15 अगस्त से पहले हम एक वीडियो लाएंगे। ठीक है। 15 अगस्त पे 15 फोन गिव अवे करूंगा। क्या बात है, लाइव आके भाई अपने इंस्टाग्राम चैनल पे आएंगे, पीछे नाम लिखा हुआ है इंस्टाग्राम का। भैया को जाके फॉलो कर लो, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, और मेरी आईडी का लिंक भी है, तो जाके फटाफट फॉलो कर लेना। दोनों एक ही दिन लाइव आएंगे और ये गिव अवे कर देंगे। करना कुछ नहीं, पूरी वीडियो देखनी है, एंड में बताएंगे करना क्या है। छोटी सी चीज होगी, बिल्कुल छोटी सी, बिल्कुल माइनर चीज है। वो 100% पूरी होगी कंडीशन। ऐसी कंडीशन नहीं है तो ना पूरी होने वाली हो। जैसे मार्केट में लोग बोल देते देते नहीं है। 100% पूरी होगी वो कंडीशन, और 100% वो फोन मैं आपको दूंगा। देखो गाइस, आज की वीडियो में पता है क्या क्या गिव अवे होने वाला है। 6 होने वाला है, 11 सबके ऊपर ये लगा रखे भैया ने कार्ड। 5S होने वाला, X होने वाला, XR होने वाला, वॉच होने वाली है, बर्ड्स होने वाले हैं, 70 होने वाला है, नॉट ऑन, बहुत सारी चीजें होने वाली है। देखते जाओ, बहुत धमाकेदार वीडियो होने वाली है आज की। तो करते भी वीडियो को स्टार्ट। क्या दिखा रहे हो सबसे पहली चीज? iPhone 6 से स्टार्ट कर लेते हैं, एप्पल से। ठीक है। अच्छा भैया, उससे पहले आप एक बार अपनी लोकेशन बता दो, अगर मेरे व्यूअर्स आना चाहे तो कैसे आने? भैया मेरी शॉप पड़ती है नांगलोई मार्केट। ठीक है। नांगलोई मेन मार्केट है, मोबाइल मार्केट। ओके। उसमें मोगा कम्युनिकेशन के नाम से मेरी शॉप है। ठीक है भैया। टाइमिंग क्या रहती है भैया? टाइमिंग रहती है भैया 12 से 8। 12 से 8 के टाइम। और डिलीवरी प्रोसेस क्या रहेगा भैया? डिलीवरी भैया प्रीपेड डिलीवरी होने वाली है, कैश ऑन डिलीवरी थोड़ी सी हमारी दिक्कत है, इस वजह से हम नहीं दे पाएंगे। ठीक है। प्रीपेड डिलीवरी बाकी ऑल। देखो प्रीपेड में ना थोड़ा सा डर रहता है लोगों को, तो डर मिटाने के लिए क्या करना है? जैसे अभी आपको मैं मेरी मार्केट दिखाऊंगा पूरी। ठीक है। वीडियो बना के दिखाऊंगा इसी वीडियो में। कोई नहीं है, यहाँ मेरी मार्केट में 50 दुकानें हैं। ऐसा नहीं है कि मैं कहीं एक दुकान मेरी अलग से है, ठीक है, फ्रॉड हो जाए कुछ हो जाए। मेरी प्रॉपर मेन मार्केट में दुकान है। ठीक है। और उसके लिए आपको ट्रस्ट के लिए आपको वीडियो बना के दिखाऊंगा। ट्रस्ट के लिए भी एक चीज और कर सकते हो कि ना कॉल कर लो,
बिल्कुल यही वीडियो बैकग्राउंड दिखे, यही फेस दिखे तो पेमेंट करना, नहीं तो मत करना। हाँ, सीधी बिल्कुल सी बात वीडियो है। कॉल करके सारा स्टॉक दिखाऊंगा, पहले अपनी शॉप दिखाऊंगा, उसके बाद आप करो पेमेंट करो बेझिझक, बिना डरे करो। और हाँ, डर पता किस में होता है कि आप ना कमेंट वाले नंबर पे पेमेंट कर दे, तो उस पे मत किया करो। तो कमेंट वाले एक्चुअली ये देखो, जैसे मेरी वीडियो पे जो कमेंट आएगा वो मेरे नाम से ही आएगा, अभिषेक बिल्कुल। बुआ के नाम से आएगा। बिल्कुल। अदरवाइज कोई भी कमेंट करता है, आप उस कमेंट का ना जवाब दे ना वो दे, क्योंकि उसी पे ही होता है फ्रॉड। बहुत सारे फ्रॉड बंदे ऐसे होते हैं कि किसी की वीडियो में घुस जाते हैं और किसी में भी कमेंट करने लग जाते हैं। और अपना नंबर दे देते हैं, मेरे को पेटीएम कर दो। अब जैसे भैया ने 40,000 रुपये का 11 बताया, कोई देगा 30,000 रुपये का, आप पेमेंट कर दे, तो लालच के चक्कर, कच्चा लालच मत किया करो। हाँ, तो जो स्क्रीन पे नंबर चल रहे हो, जो डिस्क्रिप्शन में, सिर्फ उसी पे पेमेंट करना। और आपको रिफंड भी चाहिए तो रिफंड भी भैया दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है उसके और अंदर। व्यूअर्स के लिए थोड़ी सी एक बात और कहना चाहूंगा, जैसे कई व्यूअर्स ना, जैसे वीडियो देख ली उन्होंने, उसके बाद वो मोबाइल पे मैसेज करते हैं कि हेलो हाय, वो डायरेक्ट ना हेलो हाय करने की बजाय सीधा इंक्वायरी करें कि कौन क्योंकि हेलो जो हाय मॉडल के चाहिए बाद मैं हेलो उनको। हाय में नहीं दे पाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे फोन आना चालू है, मैसेज फोन आते हैं वीडियो डालते के साथ। इसलिए डायरेक्ट इंक्वायरी करें कि भैया ये फोन चाहिए, ये फोन कितने का पड़ेगा। डायरेक्ट मैसेज पे भी पूछे, व्हाट्सएप करना है, व्हाट्सएप नंबर मैं आपको दे दूंगा, व्हाट्सएप पे डायरेक्ट पूछे कि भैया ये फोन चाहिए मुझे, सीधा। ठीक है। हेलो का जवाब हो नहीं पाता थोड़ा सा। ठीक है, तो गाइस डायरेक्ट अपनी इंक्वायरी ले लेना, कौन सा फ़ोन जो भी आपको पसंद होगा आज की वीडियो के अंदर आप डायरेक्ट परचेज कर सकते हो। पेमेंट दे के पेमेंट मोड क्या रहता है भैया? पेमेंट मोड भैया कैश, कार्ड, जैसे आपका मन करे, फोन पे, पेटीएम, जैसे आपका मन हर करे, चीज़ अवेलेबल है। हर चीज़ अवेलेबल है। ठीक है भैया। आपकी सुविधा के लिए। ठीक है, तो भैया स्टार्ट करते हैं। क्या दिखा रहे हो? 6S दिखा रहे थे सबसे पहले। देखो आप एप्पल से देखो, 6S छोड़ो, पहले आप 5S से देखो। 5S, 5S ठीक है। ये तो फ्री जाएगा आज की वीडियो में 300 रुपये का सिर्फ। हाँ, ये तो फ्री जाएगा। दूसरे वाला 5S है, ये मिल जाता है आपको 4 से लेके 4,000 से लेके 4500 रुपये। मतलब 4,000-4500 के बीच में मिलेगा। बिल्कुल। ठीक है, कंडीशन देख लो। अच्छा भैया, इनमें कोई दिक्कत आती है, इनके इशू आता है तो क्या है उसकी पॉलिसी? तो 1 महीने तक की हमारी दुकान से आपको वारंटी मिलेगी। भाई साहब 1 महीने की? हाँ जी। इतनी लंबी वारंटी? हाँ, और हमारे पास वारंटी के लिए भी कोई वो नहीं होगा कि वारंटी में हम रूल अप्लाई कर दें कि भैया नेटवर्क की वारंटी है, बैटरी की नहीं। A to Z चीज की वारंटी मिलेगी, फोल्डर, लीड, बैटरी, माइक, जैक, स्पीकर, हर चीज की गारंटी मिलेगी आपको। क्या बात है, 1 महीने तक की गाइस। कोई अगर यहाँ से आप वो 300 वाला भी लोगे ना, उसकी वारंटी वारंटी मिलेगी, सब चीज सबकी वारंटी मिलेगी। किसी के लिए कोई भेदभाव नहीं है, कम वाले को कम या महंगे फोन को ज्यादा वारंटी, सबके लिए सेम वारंटी है। ठीक है कोई भैया, दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या दिखा रहे हो? 5S के बाद आ जाते हैं हम iPhone 6 16GB में। जैसे iPhone 6 16GB है, ये मिल जाता है आपको 6,000 6,500 रुपये अप्रोक्स ऐसे। ओके, 6,000-6,500 के। कंडीशन का फर्क होता है, थोड़ी सी कंडीशन डाउन। ठीक है। अच्छा भैया, इनके साथ बॉक्स वगैरह होते हैं? बॉक्स जिनके साथ होंगे, जैसे ये बॉक्स है, बॉक्स नहीं होंगे ना, तो उसकी आपको कम मिलेंगे, 1,000 रुपए के आसपास कम। ठीक है। जैसे iPhone 7 है, जैसे 7,000 की इसकी कॉस्टिंग होती है, 7-7,500 की, तो 1,000 रुपये लेस कर दिया ये आपने। आपको 6,500 रुपए का मिल जाता है, 6,000 रुपए मिल जाएगा विदाउट बॉक्स। ठीक है, पर चार्जर वगैरह सब मिलेगा? चार्जर तो भैया हर फोन के साथ बिल? मिलता है मेरे पास। क्या 5S ले लो, क्या iPhone 6 ले लो, ठीक क्या है। 11 Pro ले लो, क्या 11 ले लो, सबके साथ मेरे फोन के साथ चार्जर में आपको ठीक है। वो भी original। और बिल भैया? बिल तो भैया हमारी शॉप का कंपलसरी बिल मिला, तो हमारे यहाँ से कुछ बाहर ही नहीं जाता। ठीक है, और हर चीज़ यहाँ पे बिल के साथ ही मिलने वाली है, चाहे आप 300 वाली ले लो, चाहे 10,000 वाली ले लो, चाहे 50,000 वाली ले लो। हाँ जी। ठीक है भैया, नेक्स्ट पे उसके बाद चलते आते हैं। हैं आप, जैसे 6 का 32GB वेरिएंट लोगे, iPhone 6 32GB, हम्म। 6 32GB मिल जाता है आपको 7,500 रुपए का। 7,500 32GB? हाँ जी, क्या बात है। ठीक है, मैक्सिमम कोई बहुत प्यारा पीस हुआ। ऑल ओके है? फिंगरप्रिंट वर्किंग? फिंगरप्रिंट सब कुछ ऑल ओके, डिस्प्ले ओरिजिनल? सब कुछ ओरिजिनल। 7,500 से 8,000 रुपए के बीच में मिल जाता है। ठीक है गाइस, कंडीशन देख लो एक इसके बार। बाद अगर ठीक आप है। ये 64GB पे आओ, हम्म, 64GB है, 64GB मिल जाता है आपको 8,500 या मैक्सिमम 9,000 रुपए। ठीक है। बस ये कंडीशन का फर्क हो जाता है, कोई बिल्कुल 100% कंडीशन में आ जाता है तो वो थोड़ा सा महंगा हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं कि वो डेमो बोल के नहीं बताएंगे हम, जो ओरिजिनल है वो ओरिजिनल ही बताएंगे, बस ये बताएंगे कंडीशन 100 है। ठीक है। उसके बाद आप 6S पे आ जाओ, 6S 16GB मिल जाता है आपको 8,500 रुपये का। 6S 16GB 8,500 रुपये का। उसके बाद कोई भी ले लो इसमें से? हाँ जी, सेम रेट बहुत है। सारे मतलब मोबाइल तो हमारे पास हमेशा स्टॉक मिलेगा। क्या बात है, मार्केट में स्टॉक नहीं और यहाँ देख लो। हमेशा स्टॉक मिलेगा हमारे पास, कलर भी हमेशा अवेलेबल होंगे और वेरिएंट भी हमेशा अवेलेबल होंगे। ठीक ऐसा है नहीं भैया। होता, बहुत बाई चांस रेयर होता है कि हमारे पास ना हो। मैंने भी देखो, मैंने स्टॉक लगा रखा है एंड तक, अभी भी ये मैंने देख लो। स्टॉक लगाया नहीं है। नीचे भी देख लो, यहाँ रखे हुए बहुत सारे फोन, और नीचे पेटी हमारी बड़ी है भाई की। अभी जो 3, 4, 5,000 वाले फोन होते हैं वो तो मैंने लगाए नहीं, कि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी तो नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आएगी। कमेंट करके बताना किस किस को भैया की नेक्स्ट वीडियो चाहिए, बहुत जल्दी लेकर आएंगे 15 अगस्त से पहले ही। 6S 16GB आपका 8,500 रुपये का। 6S 32GB ऐसे ही है, ये मिल जाता है आपको 9500 रुपये का, 9500 का। ठीक है। उसके बाद आपको मिल जाता है 6S 64GB, वो जाता है 10,500 या 11,000। ठीक है। उसके बाद आइए 7 32GB पे।
732 GB विद बॉक्स है ये विद बॉक्स है। ये आपको 12,500 रुपये का ओ लॉक का मिलेगा। क्या बात है, देख लो कंडीशन देख लो, बिल्कुल साफ है, बहुत साफ कंडीशन में 12,500 रुपये का। 12,500 उसके रुपये बाद जैसे का। चार्जर वार्जर सब हैंड फ्री? हैंड फ्री तो भैया हो ही नहीं पाती ना, कस्टमर ही खराब कर देता है। हैंड फ्री चार्जर ये खराब नहीं, पर चार्जर तो मिलेगा, ओरिजिनल मिलेगा। ओरिजिनल। ठीक है। उसके बाद जैसे अगर ये इसी का प्रैक्सो पीस ले लो, जैसे 7 प्रैक्सो में कोई आ जाए, जैसे 7 ये देखो ये प्रैक्सो में, ठीक है, ये आपको हम 1,000 रुपये कम हो जाएगा, 11,500। क्या बात है, 11,500 रुपये 7? हाँ जी 32 GB ओलो। देख लो वो भी रेड कलर जो स्पेशल है एप्पल का प्रोडक्ट रेड, इसके ऊपर ब्रांडिंग होती है, देख लो प्रोडक्ट की। 128 GB जैसे 7 ये 128 GB 7 जैसे ये 128 GB ये आपको मिल जाता है 14,500 से 15,000 रुपये के बॉक्स वाले। ठीक है, बॉक्स चार्जर के साथ। अगर वही बॉक्स ना हो तो वही 13,500 रुपये, वही 1,000 रुपये आपके कम हो जाते हैं। ठीक है। उसके बाद आते हैं हम iPhone 8 पे। 8 ठीक है। iPhone 8 अभी मेरे पास रेड कलर में अवेलेबल है, वैसे तीनों कलर में अवेलेबल है, ग्रे स्पेस ग्रे सब कलर में। ठीक है। जैसे ये आपको iPhone 8 ये देखो, ये वैसे मैं इसे कंडीशन बेच देख सकता लो, हूँ बिल्कुल लेकिन नहीं डायमंड चिट्टा बिल्कुल जिसे कहते हैं बुलबुल का बच्चा, 100% कंडीशन, एक स्क्रैच नहीं है, देख लो। मैं इसकी कंडीशन बताऊंगा, 100% कंडीशन है इसकी। ये देख लो, लेकिन डेमो नहीं है, डेमो नहीं है। iPhone 8 मिल जाता है रेड कलर 18,000 रुपये। 18,000 रुपये का? क्या बात बॉक्स है, वाले आएंगे मेरे पास 18,000। ठीक है। चार्जर तो है यही, चार्जर मिलेगा ही मिलेगा, बिल भी मिलेगा। बॉक्स की इतनी ज्यादा कोई कंपलसरी नहीं है, बॉक्स चाहिए ही चाहिए। अभी जैसे इसमें ये बॉक्स वाला देख लो, ये बॉक्स वाला है, बॉक्स चार्जर के साथ है। ओके। ये आपको मिल जाता है 19,000 रुपये। मतलब वही 1,000 का डिफरेंस आ गया। वही 1,000 रुपये डिफरेंस जो मैंने आपको पहले बता दिया। ठीक है भैया। उसके बाद हम iPhone 8 के बाद आते हैं 6s प्लस। ठीक है। वैसे ये 6s प्लस मार्केट में बहुत कम देखने को अवेलेबल होते हैं, लेकिन हमारे पास हमेशा स्टॉक रहता है क्या इनका। बात है, और देख लो तीनों कलर कितने- है, देखो गोल्ड, रोज गोल्ड और रोज गोल्ड। ठीक है। ये 6s प्लस का रहने वाला है, 16 GB का रेट रहने वाला है आपका 10,000 रुपये। इसमें तो सारे अपडेट आ रहे हैं ना? हाँ 6s प्लस में 6 के बाद जो मॉडल है वो सारे अपडेट आ रहे हैं। ठीक है। 6s प्लस हमारा 16 GB रहने वाला है, 10,000 कंडीशन रुपये देख लो। का। कंडीशन देखो, ठीक है। 32 GB रहने वाला 11 साढ़े 11,000 रुपये का। ओके। 64 GB रहने वाला 13 से 14,000 रुपये। 13 से 14,000 वाले फोन चार्जर के साथ। ठीक है। ऑल ओरिजिनल, ऑल ओरिजिनल रहेगा हर फोन का। ठीक है। लोकल अच्छा डिस्प्ले भैया वाले- लोगों को डर भी रहता है कि खुले तो नहीं है फोन ये। लोकल डिस्प्ले वाले फोन तो हम बेचते ही नहीं है, बता के क्या बेचते ही नहीं। बेचते ही वो नहीं है। बाई चांस रेयर केस आ जाता है कि हम बेचते हैं, लेकिन अगर इसमें आ जाए तो कस्टमर को पहले ही बता के फिर बेचते हैं। ठीक है भैया। उसके बाद आ जाइए 7 प्लस। 7 प्लस देखिए, ये 7 प्लस, ये 7 प्लस, 7 प्लस, 7 प्लस, 7 प्लस, क्या बात है। जेड ब्लैक कलर मैट ब्लैक, जेड ब्लैक और गोल्ड कलर। गोल्ड तो मिलता ही नहीं इसके अंदर, देख लो। बस एक gold सिल्वर पड़ा कलर हुआ है जो मेरे पास नहीं है, वो भी अवेलेबल हो जाता है। ठीक है। 2-4 दिन में वो भी आ जाएगा। ठीक है। इसका 32 GB का प्राइस होता है 17,000 रुपये, 17,500 रुपये। ठीक है, डिपेंड ऑन कंडीशन। हाँ, और अगर प्रैक्स होगा तो 16,500 रुपये। 16,500 और इसमें 128 GB आता है, वो आपका आता है 18 से लेकर 19,000 रुपये तक। 18 से 19 के Depend on बीच। कंडीशन है बस। ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं आप 7 प्लस के बाद 8 प्लस। 8 प्लस आपको मिल जाता है, कंडीशन देखो, ये देख लो गोल्ड कलर, रोज गोल्ड। कलर है। ठीक दोनों है। कलर रहते हैं इसमें भी हमारे पास। ये मिलेगा आपको 22,500 रुपये का। 22,500 का। ठीक है, ये विदाउट बॉक्स है? हाँ ये विदाउट बॉक्स है। बॉक्स वाला तो 23,500 रुपये के आसपास, 1,000 रुपये का वो फर्क ठीक है। है। उसके बाद आ जाइए XR पे। XR 64 GB विदाउट बॉक्स, जैसे कि ये विदाउट बॉक्स है हमारे पास। ये आपको XR मिलेगा 26,000 रुपये का, विद 26,000 चार्जर विदाउट बॉक्स। ठीक है। अगर इसी में आप बॉक्स वाले पे आ जाएंगे, ये आपको मिलता है 27,000 या 27,500। 27,000 या 27,500 का। 500 का ऊपर नीचे होगा जो भी होगा। वो एक्चुअली क्या था, कभी कभी डिपेंड ऑन पीछे से क्या रेट आ रहा है, क्या नहीं आ रहा। ठीक है। कई बार व्यूअर्स कहते हैं भैया नहीं आपने 27 का बताया था, इसलिए मैं बता के चलो 27,500 ऐसे ऐसा होगा। ये ठीक आपको है। XR 128 GB ठीक रेड है। कलर है, ये भी स्पेशल एडिशन में आता है रेड कलर। ये आपको मिल जाएगा 30,000 रुपये। 30,000 रुपये का? हाँ, XR क्या बात है। ठीक है। उसके बाद X पे आइए 64 GB। कंडीशन ये देखिए, देख सब लो। कुछ ओल ओके मिलेगा। ये आपको मिलेगा 27,500 रुपये का। 27,500 का। X बिल्कुल ओल ओके। क्या बात है, देख लो गाइस। 64 के बाद आता है ट्रू टोन मैच है इनमें, ये बताओ पहले। ट्रू टोन मैच, डिस्प्ले ओरिजिनल, फेस आईडी वर्किंग, फेस आईडी वर्किंग। ठीक कुछ है। भी चेंज नहीं, कुछ भी रिप्लेस नहीं। रिप्लेस नहीं। ठीक है। उसके बाद आता है X 256 GB। 256 GB हम आपको दे देंगे 30,000 रुपये। 30,000 रुपये का। ठीक है। मैक्सिमम हुआ तो 31,000 रुपये। ठीक है, डिपेंड ऑन कंडीशन होगा वो भी। इसके बाद आ जाओ 11 पे। 11 अफीम हाँ, मार्केट 11 में नहीं है अफीम यार। 128 GB ये देखिए, सब कुछ ओके, फेस आईडी ट्रू टोन मैच करा देते हैं एक बार। ट्रू टोन मैच कराया ना, ये लीजिए बिल्कुल। बंदे कहते हैं कमेंट में कराते नहीं हो। बैटरी हेल्थ क्या है, ट्रू टोन क्या है? ये देखिए, ठीक है। ये यहाँ गए इसकी, ये ट्रू ये देख लो, ट्रू टोन मैच है। ठीक है। बैटरी जिस भी फोन की होगी एप्पल की, सबकी 85% से ऊपर ही होगी।
ठीक है। सबकी 85% से ऊपर ही होगी बैटरी। 85 से अब होगी जो भी होगी। वैसे ठीक है, प्रॉपर बैकअप मिलेगा। प्रॉपर बैकअप मिलेगा, कोई भी दिक्कत आएगी उसके लिए हम बैठे। 1 महीने की तो है ही यार गारंटी। जैसे ये 11 128 GB आपका होता है 42 के आसपास होता है, 42,000 रुपये के आसपास। 128, ठीक है। ये हम आपको आपकी वीडियो में दे देंगे सिर्फ और सिर्फ 38,500 रुपये। ओ भाई साहब 38,500 का, वो भी 128 GB। कंडीशन और कलर देख लो, ये 64 येलो कलर। कलर। हाँ हाँ बात है, कंडीशन बिल्कुल देखो, साफ है। कंडीशन बिल्कुल प्यार से मक्खन है, मक्खन। ओ भाई साहब बुलबुल देख का लो, बच्चा भी इतना साफ नहीं हो जितना ये साफ है। क्या बात है, देख लो गाइस। इसी में आपको रेड कलर फटाफट ऑर्डर कर लो, स्क्रीन पे नंबर चल रहा है। मिलती नहीं है ऐसी चीजें यार। इसी में आपको रेड कलर में मिल जाएगा। ओके, उसके बाद आते हैं हम सेम रेट। सेम रेट। ठीक है, ये बॉक्स वाला है, ये 2,000 रुपये महंगा, 40,000 रुपये। 40,000 रुपये का। अभी तो 1000 कह रहे थे यार इधर। यार बड़े मॉडलों में थोड़ा सा फर्क होता है, मैंने ठीक जेन्युइन है। कह के दूंगा जिस पे जो है। ठीक है। मैंने ऐसा नहीं कस्टमर को बाद में बताऊंगा कि नहीं ये महंगा है या ये सस्ता है। ठीक है। मैंने वो जेन्युइन रेटों पे दूंगा। ठीक है। उसके बाद एंड्रॉइड का है। एप्पल की दुनिया खत्म हो गई, फल फ्रूट की सारी दुनिया। हाँ जी, एप्पल खत्म। ठीक है। एप्पल और भी है लेकिन वीडियो बहुत ज्यादा लंबी जाएगी, सबको एक एक करके दिखाऊंगा। जैसे आईफोन 7 128 GB रेड कलर है, बहुत सारे हैं, जैसे 6s देखो। ठीक है, ऑन कॉल आप भैया से पूछ लेना क्या क्या प्राइस होने वाले हैं। हाँ, लेकिन वीडियो बहुत ठीक है। ज्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए। 5S का क्या रेट रहने वाला है वैसे? 5S वैसे ये 5 है। ये 5 है। ये रहने वाला है आपका 3,000 रुपये का आईफोन 5। 3,000 रुपये का। हाँ। क्या बात है, Apple देख लो lover, यार। ठीक 3,000 रुपये का है, iPhone। ऑल ओरिजिनल है ये भी। हाँ, इसके बाद ये देखो ये एससी भी है। ऐसी ये SC 32 इसमें सारे अपडेट आ रहे हैं। हाँ, एससी में सारे अपडेट आ रहे हैं। ये रहने वाला है आपका 6,500 रुपये का, 32 GB कंडीशन में। 6,500 रुपये का। बॉक्स ठीक। वाला हुआ मैक्सिमम तो वो 7,000 रुपये का। वो 7,000। कंडीशन ऐसी ही मिलेगी जो बिना बॉक्स वाले की होगी, लेकिन प्राइस होने वाले 6,500 रुपये, बहुत अच्छे price। 6,500, कंडीशन बिल्कुल साफ है और वो भी गोल्ड कलर। ठीक है। उसके बाद ये देखो OnePlus के इस वीडियो के बाद में Buds। नेक्स्ट वीडियो में शायद हम आपके लिए एक्सेसरीज भी लाएं। क्या बात है, एक्सेसरीज भी आने वाली है। हाँ जी। ठीक है, ये देख लो, उसकी छोटी सी झलक है ये। ये जैसे ये देखो OnePlus Buds है। ओपन बॉक्स, हाँ जी, ओपन बॉक्स है, बिल्कुल नहीं, 1 साल की वारंटी में मिलेगी। पूरे हैं। अनयूज्ड है ये, ठीक है। अनयूज्ड है। ये आपके नए आते हैं अमेजोन पे 5,000 रुपये। 5,000 का। ठीक और है। ये हम आपको दे देंगे 37 के। क्या बात है, 3700 रुपये के। 3700 रुपये के 1 साल की गारंटी के साथ। ये देख लो भाई, बिल भी मिलेगा ओपन और बॉक्स 1 साल की कंप्लीट वारंटी है। ओपन बॉक्स है। ओपन बॉक्स, ठीक है। ऐसे बॉक्स देख लो। ठीक है, ऐसे डिलीवरी ये बहुत- भी हो जाएगा ना? डिलीवरी ये भी हो जाएगा। ऐसी बहुत सारी एक्सेसरीज आने वाली है, नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा। ठीक है। अभी थोड़ा टाइम के शॉर्ट है। ऐसे ही जैसे हमारे पास वॉच है गैलेक्सी Watch, वॉच ठीक है। 4.2 ब्लूटूथ LTE। ये आपकी है जनवरी तक की वारंटी में। 16,000 रुपये की नहीं है ओके। ये वॉच। ये 16 आपको- की नहीं है। हाँ, ये आपको मिल जाएगी 10,000 रुपये। क्या बात है, 6,000 का डिस्काउंट वारंटी में वॉच है, बहुत कम मिलती है। वारंटी में। हाँ जी। ठीक है, जनवरी तक सैमसंग की है वो भी यार, और वो भी LT वॉच। उसके बाद आ जाएगी एंड्रॉइड पे। एंड्रॉइड तो इतना रहता है मेरे पास भरमार। ये देख लो, एंड्रॉइड की बॉक्स वाले ले भरमार लो, है। बिना बॉक्स वाले ले लो। OnePlus देख लो 70 यहाँ रखा है, 7 रखा है, S10 प्लस रखा है, नोट जो नहीं है मार्केट में वो रखा है। बहुत सारे ओप्पो बहुत वीवो सारे सब होने वाले हैं। और नीचे भी देख लो रखे हुए हैं, इधर भी देख लो। भर के हो जाता है। क्या बात है, रियलमी, ओप्पो, वीवो, OnePlus सब कुछ है आज की वीडियो के हाँ जी, अंदर। बिल्कुल। ठीक है भैया, कहाँ से में तो बहुत सारे गिव अवे है। एंड्रॉइड के अंदर क्या देने वाले ये बताओ। एंड्रॉइड के अंदर भी देंगे आपको, टेंशन मत लो। आपके व्यूअर्स के लिए गिव अवे रखेंगे। देखो क्या बात है गाइस, देख लो नोट मिलने वाला आज की वीडियो के अंदर। S10 60 बहुत सारे होने वाले हैं। क्या है क्या नहीं है पूरी वीडियो। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने ना यहाँ से लेके वहाँ तक टोटल 15 फोनों पे काट सकते हैं। ठीक है। 15 अगस्त से पहले 15 अगस्त से पहले 15 फोनों पे कार्ड। 15 ठीक है। अगस्त से पहले हाँ। एक वीडियो आएगी हम्म। इस पे 15 अगस्त को ये 15 फोनों पे गिव अवे रखूंगा 15 अगस्त। क्या बात है गाइस, देख लो 15 स्टार्टिंग में फोन भैया ने giveaway बोला। 15 अगस्त पे। ठीक ये है। आपके लिए स्पेशल सेल और सारे महंगे फोन है, नहीं कि सारे सस्ते महंगे सस्ते है। फोन। देख लो नोट कितना महंगा फोन है, 60 कितना महंगा और फोन है। मिलने वाला गिव अवे रखूंगा, ना मिलने वाला नहीं, मिलने वाला। मिलने वाला। हाँ। कंडीशन भी बहुत छोटी सी रहने वाली, बहुत वीडियो छोटी। पूरी देखना। ठीक है भैया, सबसे पहले क्या दिखाने वाले हो? जैसे आप यहाँ से देख लो, ये देख लो Oppo Reno 3 Pro। ठीक है। 8GB 128 GB डिस्प्ले फिंगरप्रिंट बॉक्स चार्जर सबके साथ रहने वाला है। ये आपका रहने वाला है 16,000 रुपये का। 16,000 रुपये का। हाँ जी। ठीक है, वो आप चार्जर जो फास्ट होता है इसके साथ। फास्ट चार्जर आएगा। ठीक है। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट होता है। हाँ जी, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट होता है। 8GB रैम 128 GB मेमोरी। ठीक है। उसके बाद एंड्रॉइड पे आप ये सैमसंग M21 M21। ठीक ये है। आपको मिल जाता है 8,500 से 9,000 रुपये का। 6,000 mAh की बैटरी आती है। ये तो इन्वर्टर लग रहा है, 4 दिन तक नहीं खत्म होती, एक बार चार्ज कर लो। बच्चों को चाहिए पढ़ने वढ़ने के लिए, हम्म। तो इसको एक बार चार्ज कर लो, 2 दिन तक बैटरी खत्म नहीं होती इसकी। ठीक है। ऐसी Redmi Note 8 ये 464 मिल जाता है हमारे पास 8,500 रुपये का। ठीक है। 8/128 मिल जाता है 9500 रुपये का। बॉक्स में मिलेगा, चार्जर में मिलेगा ओरिजिनल। सब कुछ है। हाँ जी। ठीक है, और इनमें भी 1-1 महीने की वारंटी है ना? हाँ, सब में
हमारे पास से 3000 वाला फोन लो या 70,000 रुपये का फोन लो या 50,000 का 20,000 रुपये का, सब फोनों के साथ आपको 1 महीने की वारंटी मिलेगी। ठीक है भाई, कंपलसरी। ठीक है। ऐसे ही नोटेड के बाद ये नोटेड ये देखो ग्लास बैक वाला, ये 628 मिल जाता है आपको 11,500 रुपये का। ठीक है। 8128 मिल जाता है आपको 12,500 रुपये का। ओके। उसके बाद आ जाता है ओप्पो का नया मॉडल, आजकल 3-4 कैमरे 31 ओप्पो A53। ठीक ये है। अंडर वारंटी होगा, हम्म। 3-4 महीने की वारंटी रहेगी। ये आपका आएगा 8,500 रुपये का। 8,500 का, ठीक है। Vivo Z1 Pro ये आपको मिल जाता है 9,000 रुपये का। 9,000 का, ठीक है। ऐसे ही छोटे फोन लेना चाहोगे Realme 2 Pro 6,500-7,000 रुपये के। बजट फोन। हाँ जी। उसके बाद ये आता है ओप्पो का R17 Pro। ये आपका R17 Pro मिल जाएगा आपको, कंडीशन देखो कितनी प्यारी, ये देखो 100% साफ। कंडीशन है। ये आपको मिल जाएगा 16,000 रुपये का। 16,000 का, 8GB 128GB नया बहुत महंगा फोन आता है, 30,000 रुपये का फोन आता है। मतलब आधे रेट हो गए हैं। हाँ जी। ठीक है। 16,000 रुपये बॉक्स वॉक्स सब कुछ है, चार्जर वार्जर। उसके बाद आपको कैमरा फोन चाहिए तो Vivo का V11 Pro। कैमरा बहुत अच्छा होता है इसका, फ्रंट कैमरा। ओके। और डिस्प्ले में फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले, बजट ठीक में है। फोन होता है। ये आपका मिल जाता है 9500 रुपये का। 9500 का, हाँ। ठीक है। उसके बाद आता है आपका K20 Pro गेमिंग फोन। ये देखो आजकल बहुत चल रहा है K20 गेमिंग Pro। फोन, स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ 8GB 6GB 128GB है ये। क्या फ्रंट फ्रंट में पॉपअप आता है। कंडीशन देखो इसकी, ये देख लो बिल्कुल बिल्कुल साफ। इसका 100% कैमरा बड़ा condition। जबरदस्त है, बैक बहुत का भी। कैमरा, और फोन हैंग भी नहीं होता है अगर जितनी मर्जी गेम चला लो इसमें। PUBG आजकल बढ़िया PUBG चलती है। के लोग बहुत दीवाने हैं। हम्म, PUBG के लिए स्पेशल ये फोन तो मतलब रुकता ही नहीं है, आया और बिका, आया और बिका। क्या बात है, ये ले लो K20 Pro फटाफट। है। ठीक है। K20 Pro Pro है, 628, ठीक ये है। मिल जाएगा आपको 15,000 रुपये का। 15,000 का, ठीक है। उसके बाद Honor का 9X, ये भी आजकल आपको जो ये फ़ोन चल रहे हैं पॉपअप कैमरे में, ये भी पॉपअप कैमरे क्या में। बात है, फ्रंट में पॉपअप है, ठीक है। Honor का फ़ोन इतना साफ फ़ोन, वाओ। कैमरा अच्छा है, मैं भी स्मार्ट लग रहा हूँ। क्या बात है। उसके ठीक है। बाद जैसे आपका Realme 6i, ये आपको मिल जाता है 9500 रुपये का। 9500 का ये भी, ठीक है। ये जो नए मॉडल होते हैं ना, ये नए से इतने सस्ते नहीं मिल पाते। कई बार कस्टमर मैंने देखे वीडियो पे कमेंट करते हैं, भाई ये नया मॉडल इतने का है। जैसे आपने भी नया कोई फोन 15,000 रुपये का लिया, आप भी 2-4 महीने 5 महीने चला गया, उसे 5,000 का तो बेचोगे नहीं। सही बात तो है, इसलिए इतनी जल्दी नए मॉडल में इतनी जल्दी प्राइस नहीं गिरते हैं, लेकिन ठीक क्या होता है। है, नए मॉडल मिलते हैं आपको बिल्कुल साथ है। इनमें क्या है, दिक्कत कभी कुछ नहीं आती, कभी बिल्कुल दिक्कत भी। कुछ नहीं है। जैसे आप ये K20 Pro देख रहे हो, कोई कह नहीं सकता कि पुराना लेकर आए हो। K20 Pro छोड़ा, आप जैसे इस OnePlus Nord पे आओ, जैसे OnePlus Nord देखो ये, देख इसको लो। देखोगे ना, आप ले जाओगे तो यूँ कहोगे नया लाया हूँ मैं, पुराना क्या तो लाया ही बात है, नहीं। देख लो। ये फोन अंडर वारंटी है, अंडर वारंटी है, हाँ। ठीक है। 12GB 256GB, ये आपको मिल जाएगा 22,000 रुपये का मिलेगा। क्या बात है, 22,000 रुपये का 256 वाला। 12,256 हो भाई साहब। 3 महीने की वारंटी कम से कम मिलेगी, ठीक है। और इसके अंदर और 1 महीने की तो यहाँ से है ही है। सर्विस सेंटर में मेरे से भी बड़ी वारंटी वाला है यहाँ पे। क्या बात है, मेरे से ठीक भी बड़ी है, वारंटी बैठी सर्विस सेंटर। ठीक है। इसके सीधा अंदर- OnePlus का सर्विस सेंटर जाओ, कोई भी दिक्कत आती है। रेड कार्ड भी मिलेगा, उससे आपकी वारंटी भी बढ़ सकती है। क्या बात है, वो भी है इसमें ओरिजिनल चार्जर के साथ मिलेगा। जो फास्ट चार्जर आता है। OnePlus की बात करें, जब OnePlus 6 पे आ जाओ, OnePlus 6 ये आपको मिल जाता है 14,500 रुपये का। 6, ठीक है, ठीक है, 8/128 मिल जाता है 15-15,500 रुपये के आसपास। ठीक है। OnePlus 7 ये आपको मिल जाता है 6/128 19,500। 19,500 में, ठीक इसमें है, 8/256 मिल जाता है, वो मिल जाता है 20,500 या 21,000 रुपये के आसपास है। ठीक है। S10 Plus ये का- बॉक्स के साथ है सारे। सब बॉक्स के साथ है। जैसे ये OnePlus 6 है, ये आप देख रहे हो ना 14,500 रुपये का बॉक्स के साथ। अगर इसी में आपको मैं दिखा दूँ, ये दिखा दूँ विदाउट बॉक्स, ये मिल जाता है आपको 13,000 रुपये का। क्या 1,500 बात रुपये है। कम मिल जाएगा। ये देख लो, और ये भी कंडीशन साफ है बिल्कुल। 100 रहने वाली है, बस बॉक्स नहीं रहने वाला। बॉक्स। चार्जर ओरिजिनल इसका जो मिल डायरेक्ट जाएगा। चार्जर आता है वो दूंगा, ठीक है, किसी भी फोन के साथ बिना चार्जर के साथ नहीं दूंगा। ठीक है। बिल भी मिलेगा सबके बिल साथ। तो मिलेगा ही मिलेगा, बिल बिना तो हमारे यहाँ से कुछ बिकता ही नहीं है। S10 Plus ये मिल जाता है 26,000 रुपये का। 26,000 का, ठीक है। आपको ये V20 Pro 5G फोन, ये भी अंडर वारंटी है, 4-5 महीने चला हुआ है। नया शायद ये 30,000 रुपये का है। ओके। ये हम आपको मिल जाएगा 22,000 रुपये का। 22,000 का, ठीक है। ओप्पो का A52 ये भी मिल जाएगा आपको 6/128 में 11,000 रुपये का। ठीक है। OnePlus 7 और मिल जाएगा, OnePlus 7, OnePlus 6 ये तो हमारे पास बहुत रहता है। OnePlus का फुल स्टॉक है। क्योंकि सस्ते फोन होते हैं OnePlus के, और सबको चाहिए गेमिंग फोन, बढ़िया कैमरा फोन। ये जैसे PUBG वापस आ चुके हैं, उनके लिए बेस्ट फोन है ये। Realme X पॉपअप कैमरा ये मिल जाता है आपको 12,500 रुपये का। 12,500 का, ठीक है, S9 Plus मिल जाता है 6/128 17,500 रुपये का। ठीक है। Oppo A9 मिल जाता है, ये भी है 4/128, ये मिल जाता है 9,000 रुपये का। 9,000 का, ठीक है। उसके बाद OnePlus 70 ये देखो मिल जाता है बिल्कुल आपको। साफ, बार कोड भी लगा हुआ, अभी देख जी, लो इसके ऊपर। कंडीशन देखो, OnePlus 70 8/128 मिल जाता है आपको 23,000 रुपये का, विद बॉक्स विद डैश चार्जर। ठीक है। अगर बॉक्स नहीं होगा 128 वाला है? सस्ता, हाँ जी 8/128। ठीक है। उसके बाद ये Narzo 20 Pro मिल जाएगा आपको 11,000 रुपये का। इस पे भी बार कोड लग रहा है, देख लो Asset बिल्कुल Plus। साफ कंडीशन है सब फोनों की S8 ऑलमोस्ट। Plus देखो, ये बहुत कम मिलता है। एज वाला है। हाँ S8 Plus
ये मिल जाएगा आपको 14,500 रुपये का। 14,500 रुपये का। कर्व डिस्प्ले में बहुत ठीक है। बेहतरीन फोन। उसके बाद बहुत सारे छोटे फोन, तो जैसे हमारे पास बहुत सारे, जैसे A5s ये मिल जाएगा आपको 6,500 रुपये का। छोटे फोन का तो क्या बताऊँ, ये तो ठीक है, बहुत मतलब सारे। बजट फोन तो हमारे पास हमेशा अवेलेबल होंगे। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ स्टॉक रखा है, ये भी बता देते हैं। बजट फोन में दिखाऊंगा आपको, ये देखो, MI A3 इन डिस्प्ले वाला 464, ये मिल जाएगा यार आपको डिजाइन देखो क्या लग रहा है पीछे 8,500 से। रुपये का, बिल्कुल कंचा कंडीशन है। देख लो, बिल्कुल ब्लू कंचा। कलर है तो नहीं मिलता। ठीक है, उसके बाद हुआई का P20 लाइट, ये मिल जाता है आपको 7,000 रुपये का। P20 लाइट 7,000 रुपये का। उसके बाद ये Poco- तो इतना पतला फोन है भाई, देख लो, कैमरा बहुत बहुत पतला। अच्छा था इसमें। ठीक है। Poco X2, हम्म, पोको डिमांडिंग फोन, ये मिल जाता है आपको 664 में 10,500 रुपये। 10.5 का। ठीक है, रेडमी नोट 8 मैंने आपको बताया था 464 होता है, तो वो आपका 8,500 रुपये का। ठीक है। 628 9,500 रुपये का। 1000 का फर्क है। वीवो का Y91 ये 5,000 रुपये का। Realme 3 6,000 रुपये का बजट फोन में देखोगे तो। ठीक है। इसी में 64 GB आता है 6,500-7,000 रुपये का। ठीक है। जैसे ये देखो ओप्पो का A11K है, ये नया ही फोन है, 2-3 महीने यूज है, मतलब 2-3 महीने भी यूज भी नहीं हुआ। ठीक ये है। फोन 6,000 रुपये मिल जाएगा। मतलब वारंटी में होगा पूरा है। हाँ वारंटी में होगा, नया भी सस्ता है 7-7,500 रुपये का। ओके, लेकिन जैसे इसको खरीद के आप ये नहीं कहोगे कि मैंने पुराना फोन लिया। सही बात इसको है। खरीद के आप ये कहोगे मैंने नया फोन बिल्कुल लिया। नया लिया, एक भी स्क्रैच नहीं है, देख लो, कवर के स्पॉट तक नहीं है। Realme 6i मिल जाएगा आपको, वही 9500 रुपये का। ओप्पो A31 मिल जाएगा आपको 8,000 रुपये का। Realme 5 Pro 8 GB 128 GB, ये मिल जाएगा आपको 9500 रुपये का। 9500। हाँ जी। ठीक है, Vivo का Y12 मिल जाता है आपको 7,000 रुपये का। ओके। 9A मिल जाता है आपको 6,000 रुपये का। ये भी हार्डली 1 महीना यूज है, कंडीशन देखो इसकी। 1 महीना पुराना नया सिर्फ। भी वैसे ही कहाँ से 7,500 ले आते हो 1 महीने पुराने फोन? नया बस क्या करें भैया, कुछ सोर्सेज हैं आपके लिए। ठीक ये है, जैसे ये देखो नया 7,500 रुपये का फोन है, ओके। ये नया ही है। इसको बारकोड भी लग रहा है, बॉक्स भी देख लो, बिल्कुल बॉक्स- कंडीशन, बॉक्स की कंडीशन भी देखो। बिल्कुल नहीं है। ये चार्जर देखो, इसका खुला ये भी देख लो, नहीं अभी पन्नी वन्नी सब पड़ी हुई है, पैक कर दो तो कोई कह ही नहीं सकता ये इसको रीसील कर चार्जर दो। देखो। ये देख लो, है। मतलब ये नया ही फोन है, इसको कस्टमर ये नहीं कह सकता पुराना हम्म। है। इसीलिए इन वजह से इनके थोड़े से पैसे इतनी जल्दी कम नहीं होते। ऐसे ही आपका 8 डुअल मिल जाएगा। इसमें क्या लेने के बाद टेंशन फ्री है, कोई दिक्कत नहीं आती कभी। 7-8 महीने की सर्विस सेंटर से वारंटी मिलती है। ठीक है। 2-4 महीने के लिए तो हम ही बैठे हैं, कोई दिक्कत आए तो। हम्म, इन फोनों में 8 डुअल जैसे आपको 5,000 रुपये का मिल जाता है। नार्जो 20 ये 6500 रुपये का। ओके। Redmi 7 5,000 रुपये का। ठीक है। Note 7 Pro हम्म, ये आपको मिल जाता है 7,500 से 8,000 रुपये का। ठीक है। रेडमी नोट Vivo S1 मिल जाता है आपको 9500 से 10,000 रुपये का। ठीक है, सैमसंग का M11 हम्म। कंडीशन देखो, ये भी बहुत साफ, बिल्कुल 6,500 रुपये का। साफ, विदाउट बॉक्स है। हाँ ठीक है। Asus मिल जाएगा आपको गेमिंग फोन 8,256 10,000 रुपये का। 10,000 का। ठीक है, OnePlus 6 में आओ, देखो ये देखो, ये कलर नहीं मिलता। 6 का बैक ये- ग्लास ब्रेक है। ओके, OnePlus डील में 6 जाएगा मतलब है? बैक ग्लास ब्रेक है 8,128, वैसे होता है आपका 16,000 रुपये का। ओके। 2 पीस पड़े हैं हम पे 8,128 OnePlus 6। दोनों ब्रेक है पीछे दोनों से। बैक ग्लास ब्रेक है, वैसे होता ठीक है है। 16,000 रुपये का। आप मार्केट से ओरिजिनल बैग डलवाना चाहो तो 800 रुपये की होती है, ठीक है, और अगर मैक्सिमम से मैक्सिमम आप सर्विस सेंटर से डलवाओ तो 2,200 रुपये की बैग है। ओके। तो 16,000 में से आप 2,200 घटा दो तो 14,000 के आसपास हो जाता है। ये हम आपको दे देंगे 8,128 फोन 12,500 रुपये। क्या बात है, इतना डिस्काउंट? हाँ, ठीक है, वैसे कोई मतलब जरूरत डलवा नहीं सकते है डलवाने हैं। की। अगर कोई आपसे डलवाना चाहे तो मेरे से डलवाना चाहे तो 800 रुपये का ओरिजिनल है, मार्केट का ओरिजिनल। रेट वही दोगे फिर? हाँ रेट वही दूंगा। ठीक है, 12.5 पे 800 रुपये ऐड कर लो। हाँ जी। ठीक और है। अगर आप सर्विस सेंटर से डलवाना चाहो तो 2,200 रुपये का, वैसे डलवाने की कोई नीड नहीं है। बैक पैनल नहीं तो आजकल स्किन भी बहुत अच्छे कवर आती है, लगा कवर लो, लगा लो, स्किन चढ़ा लो, कोई दिक्कत नहीं। गेमिंग फोन है, बहुत बेस्ट उसके बाद फोन। होनर के 9 लाइट ये मिल जाते हैं आपको 5,000 रुपये के। ओके। Note 9 मिल जाता है आपको 8,500 रुपये का। Redmi 8 मिल जाता है आपको 6500 रुपये का। 7.1 मिल जाता है आपको 6,000 रुपये का। ठीक है। A5s 6,500 रुपये का। ठीक है, Realme C11 5500 रुपये का। मतलब ये बजट फोन बहुत Poco सारे F1 मिल जाएगा आपको पोको गेमिंग फोन बेस्ट। 664 Poco F1 मिल जाता है आपको 8 से लेके 8,500 रुपये का। ठीक है, 8 से 8.5। 6,128 में जो इसका वेरिएंट आता है वो आपको मिल जाता है 9,000 से 9500 रुपये तक का। ठीक है। मतलब ये बजट फोन जो छोटे फोन होते हैं 5, 7, 8, 10,000 वाले, ये हमारे पास हमेशा आपको भरपूर मिलेंगे। ठीक है, कभी भी आ जाओ, ले जाओ यहाँ आप से। कभी भी आना चाहो। गाइस भैया ने सारे फ़ोन दिखा दिए, यहाँ के भी सारे फ़ोन। अच्छा भैया, यहाँ पे जैसे कोई मेरा व्यूअर्स विजिट करेगा, उनके लिए क्या स्पेशल रहेगा? देखो आना जाना खर्चा भी लगता है। भाई मैं ये कहता हूँ, जैसे आपके व्यूअर्स हैं जो दूर के, चलो वो तो आ नहीं सकते, जो पास के हैं ना वो विजिट करके एक बार स्टॉक देखो। ये आपको देखो, वीडियो में कुछ और पता लगता है, स्टॉक सामने से देखो, सही बात है, तो कुछ और पता चलेगा। मान लो तो उनका खर्चा लगता है, खर्चा बताओ। खर्चा लगता है, हाँ, आना जाना लगता है, जो ऑटो बाइक से लगता है, पेट्रोल लगता है, इतना महंगा पेट्रोल, 102 रुपये लीटर पेट्रोल हो रहा है यार। व्यूअर्स आपके आए, उन्होंने हमसे फोन लिया, उनको फोन समझ में आया, तो उनकी बाइक की सर्विस मैं फ्री करूँगा। क्या बात है, बाइक की सर्विस? हाँ जी। ओ भाई साहब, सर्विस ये नहीं कि पेट्रोल दे दिया, सर्विस ही भाई ने फ्री कर दी। बाइक की सर्विस फ्री बना के दूंगा, उनको फ्री कार्ड दूंगा बाइक की सर्विस।
ठीक है, आप हमारे यहाँ जाओ, बाइक की सर्विस कराओ, उनसे फ्री मतलब किसी से टाइप है आपका तो सर्विस फ्री होगी। हाँ, मैं फ्री सर्विस दूंगा। मतलब फ्री सर्विस ऐसा नहीं कि मैं सर्विस का प्रमोशन कर रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कस्टमर आए और यहाँ आके देखे चाहे लो मत लो, कोई दिक्कत नहीं। एक बार यहाँ आ गए ना वो, तो फिर देखेगा आपको फोन, वो लेके जाएगा ही जाएगा, क्योंकि कंडीशन इतनी अच्छी है, प्राइस इतने अच्छे है क्या, और एक्चुअल में हमारी शॉप है क्या। ठीक है, ऐसा नहीं है कि हम जो बोलते हैं वो नहीं होता, हम जो बोलेंगे वो जरूर होगा। ठीक है, इसलिए मैंने आपको कंडीशन रखी है सर्विस वाली। ठीक है। अब इसी बात पे गिव अवे भी बता दो, क्या करना है। लो, छोटे से गिव अवे थे हमारे, बिल्कुल छोटी छोटी सी कंडीशन है। देखो ये बताया था 300 रुपये, 600 रुपये। जैसे ये था, ये देखिए, ये हमारे थे, ये गिव अवे फोन थे, ये देख लो। जैसे ये 5S है आपका, ठीक है, बिल्कुल ऑल वर्किंग है, सब कुछ ऑल वर्किंग है, कुछ ठीक भी है। दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, सब कुछ ऑल वर्किंग। ठीक है, ये मैंने आपको बताया था, सिर्फ दूंगा 300 रुपये। ओ भाई साहब, 5S 300 रुपये का। क्यों? ठीक है, क्यों दूंगा? वैसे इसकी एक्चुअल कॉस्ट होती है 4000 रुपये। ओके, ये देखिए, ये है मेरे इंस्टाग्राम चैनल। ठीक है, मोगा कम्युनिकेशन। ठीक है, इस इंस्टाग्राम चैनल पे जब 4000 फॉलोवर्स हो जाएंगे 15 अगस्त से पहले, अभी 15 दिन और कुछ भी नहीं है, आपके तो लाखों फॉलोवर्स हैं 4000 फॉलोवर्स मिनटों में हो जाएंगे, कुछ भी पता नहीं चलेगा। बिल्कुल सही बात है। और ये जानवन रहने वाले हैं, ये जो मैं आपको देने वाला हूँ गिव अवे, जानवन गिव अवे है। ठीक है, कोई वो नहीं कि नहीं। देखो मेरे पास कमेंट ना आ जाए कि भैया ने गिव अवे नहीं दिया। 4000 5000 फॉलोवर्स तो भैया बहुत नॉर्मल है, इसलिए मैंने रखा ही ऐसे पे है कि ये जानवन लगे कस्टमर को। और ऐसा मत सोचना है कि कोई कस्टमर सोचते हैं कि नहीं यार मेरा थोड़ी नंबर आएगा। किसी का भी क्या पता, किसी का भी नंबर किसी का भी आ सकता है, सही बात। चैनल को फॉलो, भैया को जाके सिर्फ फॉलो करना। अभी इस टाइम पे कितने फॉलोअर्स हैं? होंगे, अभी तो हमने नया चैनल स्टार्ट किया है। ठीक है, पहले हमारे पास इतना टाइम नहीं था, अभी स्टार्टिंग ही हुआ, सिर्फ 4000 का टारगेट है, छोटा सा, सिर्फ 4000 का टारगेट, 4000 रुपये। ये 4000 वाला फोन ये आपको दूंगा सिर्फ 300 रुपये का। ठीक है, उसके बाद आ जाओ ये आपको 6500 रुपये का फोन बताया था मैंने, iPhone 6 16GB, 6500 फॉलोवर हो जाएंगे इंस्टाग्राम पे, इस चैनल पे। ये आपको दे दूंगा सिर्फ 600। क्या बात है, 600 रुपये का 600 का 15 अगस्त से पहले। ठीक है, उससे पहले गिव अवे हो जाएगा भैया के चैनल पे। फॉलोअर्स होंगे तभी तो गिव अवे में मजा आएगा, लाइव आएंगे तभी व्यूअर्स आएंगे उसके ऊपर। बाद आ जाइए आप 6 से 64GB। ये 6 से 64GB 11000 रुपये का मैंने आपको बताया था। ठीक है, यहाँ पे 11000 फॉलोवर्स हुए 15 अगस्त से पहले, और यहाँ पे ये फोन 1100 रुपये। देख लो, शुभ का नेक का कुछ भी समझ लो, 1100 रुपये का हो जाएगा। ये 11000 फॉलोवर्स होना, 4000 फॉलोवर्स होना, 6000 फॉलोवर्स होना, कोई बहुत नॉमिनल सी है, बहुत इजीली हो जाएगा। इजी हो जाएगा। ठीक है, और सब ये मत सोचना कि नहीं यार मेरा ही नंबर थोड़ी आ पाएगा, किसी का भी आ जाता है भैया, किसी का भी। अच्छा देखो, ये तो 3 फोन है, आपने बताया था 15 फोन। हाँ, अब 15 फोनों की बात करते हैं। 15 फोनों की बात करें, देखो 11 रखा है उसके अंदर। देखो जैसे ये आपका 11 X रखा है, XR रखा है, 6 रखा है, ये OnePlus बड्स Buds रखे रखे थे, हैं, और ये OnePlus 6 रखा है, OnePlus Nord रखा है, 15 अगस्त 70 रखा है, ये रहा 70 रखा है, और भी बहुत सारे फोन रखे हैं। 15 अगस्त से पहले आई थिंक 12-13 अगस्त के आसपास एक वीडियो लाऊंगा। ठीक है, उस वीडियो में आप मुझे कमेंट करके बताना कौन से 15 फोन गिव अवे में रखूं। जो ठीक 15 है। फोन आप बोलोगे, वैसे 8-10 फोन मेरे पास है गिव अवे वाले। ठीक है। इसके अलावा जो मुझे 4-5 फोन आपके कमेंट से अच्छे लगेंगे वो मैं गिव अवे में 15 फोन ऐड कर दूंगा टोटल। ठीक है। 15 फोन 15 अगस्त वाले दिन गिव अवे रखूंगा। क्या बात है और गाइस, बताओ। 15 फोन गिव अवे होने वाले हैं, बहुत धाकड़ अभी वीडियो किसी आने के वाले लड़कियों में 15 फोन नेक्स्ट। तो giveaway। जिस जिसको भैया की मोगा कम्युनिकेशन की वीडियो चाहिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, उससे पहले ले आऊंगा 15 अगस्त से। एड्रेस में वीडियो के ऐड में आपको एक मैप बना के डालूंगा, सिंपल हो जाएगा किसी के लिए आना। ठीक है, मेरे पास एक मैप है, वो सीधा मैप डालूंगा, आप उस मैप के थ्रू यहाँ पर आ सकते हो, विजिट कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर इन सबके गिव अवे होने वाले हैं। ये बेचेंगे नहीं भैया, जब तक हाँ। गिव अवे करेंगे फ्री देंगे। रही बात मार्केट की वीडियो की, आओ मैं आपको मार्केट दिखाता हूँ मेरी। ये देखो गाइस, यहाँ से दिखाता हूँ ऊपर से ही मार्केट में एक बार। ये थोड़ा सा नीचे से वीडियो शूट करेंगे तो लोग कहेंगे क्या वीडियो शूट कर रहे हो। ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से। ये देख लो भाई, सामने हेलो वर्ल्ड लिखा है, मतलब सारे मोबाइल है। आप पूरी गली देखिए, ये पूरी देखो। गली मोबाइल की है। ठीक है, ये भीड़ वो तो आज मंडे ट्यूसडे है, इसलिए थोड़ा खाली है। आप इधर तक देखेंगे पूरी गली मोबाइल की मार्केट है। ठीक है। मैं और किस- ऊपर हम खड़े हैं इस वक्त ऊपर हम फर्स्ट फ्लोर पे। ठीक है, और यहाँ पे सारे मोबाइल रखे हैं। मैं प्रॉपर मार्केट में बैठा हूँ भैया, धोखाधड़ी करने का कोई सवाल नहीं है। तो बिना झिझक के, बिना डर के आप पेमेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। सिर्फ स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है उसी पे करना और किसी पे मत करना। और ये भैया का कार्ड है, ये भी देख लो आप, एड्रेस भी लिखा है इसके अंदर, फोन नंबर भी लिखा है इसी नंबर पे, और इसी पेमेंट सब करने कुछ। से पहले आप एक बार वीडियो जरूर देखिए मेरे से, मैं आपको वीडियो कॉल करके दिखाऊंगा। भैया का फेस दिखा है, ये बैकग्राउंड दिखा है, तो पेमेंट करा, नहीं तो मत जब करना। आप करना, ठीक है, कोई फ्रॉड नहीं है हमारे पास। ठीक सब कुछ है। genuine रहना है। तो गाइस जितने गिव अवे सारे मिलने वाले हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है इसके अंदर। भैया के इंस्टाग्राम पे लाइव आके ही मिलने वाले हैं। नॉट वर्ड बहुत सारे होने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर होंगे। इनका टारगेट भी ऐसी छोटा सा रहने वाला है,
वो भी पूरा होते के साथ ही 15 अगस्त पे इनका गिव अवे हो जाएगा, इनका 13 अगस्त पे हो जाएगा, 12-13 अगस्त पे, है ना? हाँ जी, नेक्स्ट वीडियो में इनका गिव अवे कर दूंगा। ठीक है। उसके बाद 15 अगस्त के लिए 15 फोन तो है ही। बिल्कुल फ्री। और अगली वीडियो के अंदर इससे डबल स्टॉक होने वाला है। इससे डबल स्टॉक, मतलब स्टॉक मेरे पास अभी भी बहुत है। स्टॉक आप देखोगे नीचे इस तरह बहुत सारे स्टॉक है, लेकिन क्या करूँ, वो वीडियो बहुत ज्यादा दिन में हो जाएगी, आपको पसंद नहीं आएगी, फिर तो लोग देखते नहीं है। ठीक है, तो करते भी आज की वीडियो वाइंड अप। ओके भैया, बाय बाय।